गाइस यदि पक्षी में पंख ना हो तो क्या होगा, वे उड़ नहीं पाएंगे, है ना। गाइस धरती में एक ऐसा ही पक्षी विद्यमान है जो चल तो सकता है लेकिन उड़ नहीं सकता। जी हाँ गाइस, हम बात कर रहे हैं न्यूजीलैंड में पाए जाने वाला एक ऐसा पक्षी जो चल सकता है लेकिन उड़ नहीं सकता। गाइस उस पक्षी का नाम है कीवी, जो कि न्यूजीलैंड का राष्ट्रीय पक्षी भी है। गाइस आपके देश का राष्ट्रीय पक्षी क्या है, कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। गाइस यदि वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा ताकि ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो आप तक हमेशा पहुंचती रहे।